तो ऐसा अगर हो रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, प्रोटीनेशियस हार्मोन। एंड थर्ड ग्रुप इज द एस्ट्रोइडल हार्मोन। तो एस्ट्रोइडल हार्मोन क्या होगा कि दैट हार्मोन इज सिंथेसाइज फ्रॉम द एस्ट्रॉइड रिंग। एस्ट्रॉइडल रिंग जो होगा, ठीक है, एस्ट्रॉइडल रिंग को क्या बोलते हैं, एस्ट्रॉइडल रिंग पढ़े हैं, ग्रेजुएशन वगैरह में पढ़े, इसको पढ़े ही नहीं आप लोग। साइक्लोफेनेंथ्रिन रिंग, जो एस्ट्रॉइड का रिंग होता है, हम बतलाएंगे अभी, उसको हम बोलते हैं साइक्लोफेनेंथ्रिन रिंग। इट इज़ ए 17th कार्बन, इसमें 17 कार्बन होंगे। 17 कार्बन का ये क्या होगा, एक रिंग स्ट्रक्चर होगा, दैट इज द साइक्लोफेनेंथ्रिन रिंग। तो जितने भी एस्ट्रॉइड होंगे और एस्ट्रॉल होंगे, या तो एस्ट्रॉइड हो या एस्ट्रॉल। एस्ट्रॉल मतलब कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल सबसे एबेंडेंटली ऑब्जर्व एस्ट्रॉल है। तो एस्ट्रॉइड हो या एस्ट्रॉल हो, तो ये जो होगा वो एस्ट्रॉइड हार्मोन का निर्माण करेगा। तो ये बेसिक हुआ। तो इसमें अभी हम लोग फर्स्ट जो है वो देखेंगे एमाइड हार्मोन। एस्ट्रॉइडल को भी हम नहीं देखेंगे, एस्ट्रॉइडल में थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटीज है, इसीलिए इसको हम सिंपल से शुरू करेंगे। और ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, इस बार आपका जो एग्जामिनेशन होने वाला है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से एमाइड हार्मोन इम्पॉर्टेंट भी है, इट इज़ ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। देन इन एमाइड हार्मोन बोले हम क्या कि एमिनो एसिड से जो डिराइव हो, वो हार्मोन्स, द हार्मोन्स डिराइव फ्रॉम द एमिनो एसिड्स। तो कौन कौन से हार्मोन है जो एमिनो एसिड से डिराइव होते हैं? हाँ, थायरोक्सिन होता है, थायरोक्सिन डिराइव होता है टायरोसिन से। और ग्लूकागॉन, कौन बोला? 100% प्रोटीनेशियस हार्मोन है ग्लूकागॉन। इपिनेफ्रिन हो गया, नॉर इपिनेफ्रिन हो गया, या उसको एड्रेनालिन बोलिए, नॉर एड्रेनालिन बोलिए, ठीक है। या कौन सा, मिलेटोनिन हो गया। ये जितने भी हार्मोन्स हैं वो क्या हैं, एमाइड, एमिनो ग्रुप के हैं। तो एट फर्स्ट वी ऑब्जर्व द सिंथेसिस ऑफ थायरॉयड हार्मोन, मतलब थायरोक्सिन। तो थायरॉयड जो होता है, थायरॉयड क्या चीज़ है, कैसा इंडोक्राइन ग्लैंड है? थायरॉयड इज द फॉलिकुलर इंडोक्राइन ग्लैंड। ये कैसा है, फॉलिकुलर, ये स्पेसिफिक, ये सबसे पिकुलियर एंडोक्राइन ग्लैंड है, जो कि कैसा है, अभी तो बोल रहे हैं फॉलिकुलर, मतलब फॉलिकल्स इसमें है। और किसी भी इंडोक्राइन ग्लैंड में या किसी भी ग्लैंड में फॉलिकल्स नहीं होता, लेकिन ये एक स्पेसिफिक इंडोक्राइन ग्लैंड है जिसमें क्या है, फॉलिकल्स प्रेजेंट है। इट इज द फॉलिकुलर स्ट्रक्चर एंड the lining of the follicle is formed by the cuboidal epithelium। ये बना किसका होगा, cuboidal epithelium। Second important feature of the thyroid hormone is that the hormone is synthesized in the extracellular medium। ये कहाँ पे सिंथेसाइज होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर मीडियम। ये पहला हार्मोन इंडोक्राइन ग्लैंड है, या पहला ग्लैंड है जिसमें हार्मोन की सिंथेसिस कहाँ हो रही है, या किसी भी सिक्रेटरी प्रोडक्ट। ग्लैंड में क्या होगा, ग्लैंड का मतलब क्या है कि ग्लैंड है सम सिक्रीशंस। जब वो ग्लैंड होगा तो उसके पास कुछ सिक्रीशन होना चाहिए, तो ग्लैंड है सम सिक्रीशंस एंड इट इज द यूनिक इन द सेंस दैट द थायरोक्सिन इज सिंथेसाइज्ड इन द एक्स्ट्रा सेलुलर इन्वायरमेंट। ये कहाँ पे बनेगा, एक्स्ट्रा सेलुलर मतलब सेल के बाहर, ये सेल के अंदर इसकी सिंथेसिस नहीं होती है। एंड इफ यू ऑब्जर्व द ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ द थायरॉयड ग्लैंड, मतलब टीएस ऑफ द थायरॉयड ग्लैंड, यू ऑब्जर्व द फॉलिकुलर स्ट्रक्चर, गोल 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 स्ट्रक्चर देखते होइएगा। यू ऑब्जर्व द follicular structures. Follicles are represented in the spherical structures lined by the cuboidal epithelium, which encircles the colloidal solution। उसके अंदर क्या होता है, colloidal solution होता है, that is the extracellular lumen। वो lumen है, follicles का lumen है, but the environment is extracellular, वो सेल के बाहर है। And that lumen provide site for the synthesis of the thyroxine। वो क्या करेगा, थायरोक्सिन को सिंथेसिस होने का एक जगह बनाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो थायरॉयड बन रहा है तो इसमें दो पार्ट्स होगा। वन, आयोडीनाइजेशन ऑफ द टायरोसिन इन अमीनो एसिड्स। क्या हो रहा है इसका, आयोडीनेशन।
माने आयोडीनाइजेशन, मतलब आयोडीन का जुड़ना। उसमें क्या हो रहा है? आयोडीन का जुड़ना। अब ये जो टायरोसिन है, इट इज द स्ट्रक्चर ऑफ टायरोसिन, ठीक है। ये किसका स्ट्रक्चर है? टायरोसिन का। दैट इज, ये क्या है? कौन ग्रुप है? OH, मतलब OH का मतलब क्या हुआ? अल्कोहलिक ग्रुप। It is the alcoholic group, नहीं इंक्रीज कर रहा। एंड this one is the carboxylic group, that is the amino group. In my earlier class, I represented that each amino acid has the two functional groups. One is the carboxylic and one is the amino, and one alkyl and one H. Here it is the alkyl group. It is the alkyl group attached with the alpha carbon, and the alpha carbon is attached with the one hydrogen, one amino group and one carboxylic group. And then it is the first tyrosine is iodinized. ये क्या होगा? इसका आयोडीनाइजेशन होगा, ठीक है, एट द ऑर्थो पोजिशन, एट द ऑर्थो पोजिशन. Then one ortho position, and that is the second ortho position. And in this way, it is responsible for the synthesis of monoiodotyrosine and diiodotyrosine. Monoiodotyrosine and diiodotyrosine. One unit. If one is combined, one site, only one position is iodinized, then it is responsible for the formation of the monoiodotyrosine. And if the both positions are iodinized, then it is responsible for the formation of diiodotyrosine. In second stage, two iodinized units are condensed by the removal of one alpha carbon, by the removal of ठीक है, one alpha carbon, ठीक है, this part is removed. And if one iodotyrosine, मतलब monoiodotyrosine and one diiodotyrosine are combined, then it forms the triiodothyronine. Then you use the term thyronine, not tyrosine. The nomenclature is changed. Thyronine, and it is referred as the T3. It is referred as the T3. And if two units of the diiodotyrosine are condensed, then it is responsible for the synthesis of tetraiodotyrosine. It is the thyroxine or T4. In concentration, the T4 is more than the T3, but on the basis of the activity spectrum, T3 is more reactive than the T4. If you consider the concentration, then T4 is more than the T3, and if you observe the activity spectrum, then T3 is more than the T4. And after the synthesis of the T3 and T4, it is associated with the thyroxine carrier protein. Thyroxine carrier protein, which is synthesized by the follicular cells and released in the lumen. In the lumen, that carrier protein is combines with the T3 or T4 or T3 and T4 and carries to the blood and carries in the body. उसके बाद वो क्या करेगा? बॉडी में कैरी करेगा. One thing is more.
it is responsible for the formation of the tyrosine, which is released in the lumen by the breaking of some proteins, thyroid rich proteins, thyronin protein जहाँ पे होगा वहाँ से टूट टूट के क्या आ गया, उसमें टायरोसिन आ गया. बट one pathway is also which is responsible for the transport of iodine. And iodine कैसे ट्रांसपोर्ट होता है, कोई बतला सकता है इसमें? Anyone? यहाँ पे इसकी एक पिकुलियर ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, ठीक है. एंड इट इज द आयोडीन लिंक्ड एक्टिव ट्रांसपोर्ट, आयोडीन गेटेड ट्रांसपोर्ट यहाँ पे होता है. दैट इज, पहले इसको बोला जाता था आयोडीन ट्रैपिंग. क्या बोला जाता था? आयोडीन ट्रैपिंग. ट्रैपिंग करने का मतलब कि इफ़ यू मतलब हम लोग अगर आयोडीन खा रहे हैं, इफ़ यू टेक द आयोडीन, आयोडीन कहाँ से मिल रहा है? मेजॉरिटी हम लोग को कहाँ से मिलता है? सॉल्ट से. यस, सॉल्ट से आयोडीन मिलता है, मेजॉरिटी वहीं से मिलता है. या सी फूड अगर खाते हैं तो वहाँ पे कुछ आयोडीन होगा. तो वहाँ पे जो आयोडीन मिल रहा है, तो एक यहाँ पे ये बात आ रही है कि आयोडीन थायराइड में ही क्यों जा रहा है? और भी जगह है, कहीं जा सकता है, जाता रहा है पूरे बॉडी में, लेकिन उसकी मेटाबॉलिज्म कहाँ पे हो रही है? केवल थायराइड में ही हो रही है. वो एक्यूमुलेट कहाँ पे कर रहा है? थायराइड में ही कर रहा है. तो दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द, इसको एक कॉन्सेप्ट दिया गया, दैट इज द आयोडीन ट्रैप, कि वो उसको ट्रैप करता है. बट इट इज नॉट आयोडीन ट्रैपिंग, इट इज द स्पेशलाइज्ड मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द more and more transport of the iodine to the thyroid gland. ठीक है, that is the thyroid iodine carrier associated iodine transport, carrier associated iodine transport. ये आगे कहीं आ जाएगा, फिर इसका डिटेल्स आ जाएगा. And in this way the iodine is present in the lumen. Clear? And when it is transported, अब ये जो ट्रांसपोर्ट हो रहा है, तो वन थिंग इज मोर, इफ द मोर एक्सेसिव आयोडीन इज प्रेजेंट, अगर किसी आयोडीन, नमक में आयोडीन अगर दिया जा रहा है, नमक से मिल रहा है, मान लीजिए कि खूब आयोडीन किसी को खिलाया जाए, तो क्या होगा? ज़्यादा से ज़्यादा थायरोक्सिन बनने लगेगा. अच्छा, यस सर में कौन है, नो सर में कौन है, ये बताओ. यस सर में कौन है और नो सर में कौन है? हैं? मैं कोई बोलिए नहीं रहा. ये सबसे डेंजरस क्वेश्चन है, ये भी सुन लीजिए. और नेट में 1-2 बार आया हुआ है, एक बार नहीं, दो, हमको लगता है कि 2-3 बार आया हुआ है. इन द एक्सेसिव कंडीशन iodine is responsible for the blockage of the transport system. जो आयोडीन का ट्रांसपोर्ट हो रहा है थायराइड में, उसको क्या कर देगा? ब्लॉक कर देगा, ट्रांसपोर्ट ही नहीं होने देगा वो. एंड द कंडीशन लीड्स टू द ग्वाइटर, ए स्पेशल कंडीशन ऑफ द ग्वाइटर, उसको ग्वाइटरस डिजीज हो जाएगा. एंड इट वाज एट फर्स्ट ऑब्जर्व्ड इन द जापान. ये सबसे पहले रिपोर्ट हुआ कहाँ से? जापान से. वहाँ पे कुछ ट्राइबल पॉपुलेशन थे जो समुद्र से मछली वगैरह खूब खाता था लोग, वहीं पे इसको रिपोर्ट किया गया. कारण कुछ पता ही नहीं चलता था. एंड ऑन दैट बेसिस, उसी आधार पर द ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म ऑफ द आयोडीन इज डिस्क्राइब्ड इन द थायराइड. ठीक है, तो साइंस इज ऑलवेज बेस्ड ऑन योर ऑब्जर्वेशन, दैट इज नेचुरल ऑब्जर्वेशन. नेचुरल ऑब्जर्वेशन भी हो सकता है, लिटरल ऑब्जर्वेशन भी हो सकता है. एंड इट इज़ द इसेंस ऑफ ए साइंस स्टूडेंट. साइंस स्टूडेंट में क्षमता होनी चाहिए कि अगर वो कोई चीज़ को देख रहा है, उसमें खास करके एक दिन हम और बोले हैं ये चीज़ कि पोस्ट ग्रेजुएट इज नॉट ए कॉमन एजुकेशन. ये कॉमन एजुकेशन नहीं है. अगर आप कॉमन एजुकेशन ले रहे हैं तो अपना करियर आप बर्बाद कर रहे हैं. जाइए उसके बदले किसी नौकरी की तैयारी करिए, बैंक वगैरह का तैयारी करिए, बहुत वैकेंसी आएगा अभी 1-2 वर्ष में.
रेलवे का वैकेंसी आएगा, सब आएगा, टीचर का आएगा, बहुत वैकेंसी आएगा 1-2 वर्ष में, क्योंकि गवर्नमेंट पे भी सबसे ज़्यादा प्रेशर है वैकेंसी क्रिएट करने का। तो फालतू का EMS में पढ़े रहिएगा, होने जाने को कुछ नहीं है, यानी तो पढ़ना है तो ठीक से पढ़िए। तो ये जो कंडीशंस है, इट इज़ द मोड ऑफ द सिंथेसिस ऑफ T3 एंड T4. It is the structure of T3 and it is the structure of T4. Second hormone which is synthesized by the tyrosine is the catecholamines. And catecholamines includes adrenaline and noradrenaline. Both are collectively known as the catecholamines. In mammal, मैन में उसको हम क्या बोलते हैं, एड्रेनलिन और नॉरेड्रेनलिन। अदर देन में हम बोलते हैं इपिनेफ्रिन और नेफ्रिन। एंड हियर द टायरोसिन इज in the catecholamine pathway. The tyrosine is at first converted into dopamine, or simply referred as dopa. Dopamine, or simply referred as the dopa. Dopamine is also acts as the neurosecretory और न्यूरोट्रांसमीटर केमिकल। ब्रेन में अगर आप पढ़िएगा तो वहाँ डोपामाइन मिलेगा। जैसे सब्सटेंशियल निगरा वगैरह का जो रेंज होता है, वहाँ पर जो न्यूरॉन्स होते हैं, ये सब नाम सुने हैं, सब्सटेंशियल निगरा, इस सब का नाम नहीं सुने हैं? अच्छा हटाइए, तो इतना जानिए कि डोपामाइन इज ऑल्सो एक्ट्स एज द न्यूरो ट्रांसमीटर। इट इज ऑल्सो न्यूरो ट्रांसमीटर एंड द डोपामाइन। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या चेंजेज है, यहाँ पे क्या हो रहा है, OH ऐड हो रहा है, और यहाँ से क्या हो गया, COH हट चुका है, हटा हुआ है ना, O हटा हुआ है, हट गया ना, ये ब्रेक करके खुला, एक H को लेके यहाँ पे आ गया, मतलब रीऑर्गेनाइजेशन, मॉलिकुलर रीऑर्गेनाइजेशन। यहाँ पे क्या हो रहा है, मॉलिकुलर रीऑर्गेनाइजेशन टू फॉर्म द डोपामाइन, एंड देन डोपामाइन सिंथेसाइज द norepinephrine, and here the one OH is attached here at alpha and beta carbon. It is the alpha carbon, it is the beta carbon, as the beta carbon, and again the amino group is associated with the alkyl group or methyl group here, CH3, and now it is referred as the epinephrine. ठीक है? In this way it is responsible for the synthesis of norepinephrine and epinephrine. That means dopamine step में always you remember that norepinephrine is synthesized first than the epinephrine. Clear? इसको देख लीजिए, कहीं दिक्कत है तो पूछ लीजिए हमसे। नहीं, सेरोटोनिन, इट इज द सेरोटोनिन। ये क्या है, सेरोटोनिन है। एंड बिफोर कमिंग ऑन द स्लाइड यू सी हियर this one. Only 3 hormone, that is the thyroid hormone gland, adrenal medulla and pineal gland. The thyroxine T3 and T4 is secreted from the thyroid hormone. Epinephrine and norepinephrine are secreted from the adrenal medulla, and serotonin and melatonin. Actually the melatonin is the hormone, but because it is secreted or synthesized through the serotonin, sometimes the serotonin is also released in the body by the pineal gland. So here comes here
Here the serotonin is structure of the serotonin. Now the serotonin, ये which amino acid है, ये कौन सा amino acid है, किस amino acid का ये derivative लग रहा है? At first we observed that the hormone was the amino acid was the tyrosine, and this one is the tryptophan. That is the tryptophan. It is the derivative structure of the tryptophan. That means from the tryptophan the serotonin is synthesized by, and the serotonin, then the serotonin is converted into the N-acetyl serotonin by the enzyme serotonin N-acetyl transferase. Serotonin N-acetyl transferase. Can you study the enzymes? एंजाइम पढ़े आप लोग? पढ़ना था ना सेकेंड सेमेस्टर में बायोकेमिस्ट्री में, पढ़े हैं एंजाइम? इंटर में पढ़े एंजाइम? हाँ, कितने तरह के एंजाइम होते हैं? You all are not interested for the मतलब learning and education. You all only want the degree. The complete slide and video on the enzyme system is present on my YouTube. उस समय भी जिस समय हम क्लास ले रहे थे ऑनलाइन, हमने आपको बोला था कि इसको हमने लाइव पढ़ाया था. हमको याद आ रहा है कि दैट पार्ट आई वाज लाइव, हम लाइव थे उसमें. हमने बोला था कि आप जहाँ से भी है उससे जुड़ जाइए, आप लोगों को कोई पढ़ने से मतलब नहीं है. कितने तरह के एंजाइम होते हैं? पहला होता है ऑक्सीडो रिडक्टेज होता है, उसके बाद हाइड्रोलेज, उसके बाद ट्रांसफरेज, उसके बाद लाइगेज, उसके बाद लाइएज. ये सब होता है ना. ऑन विच बेसिस, क्या आधार है इसका? ऑन द बेसिस ऑफ द एक्शन ऑफ द एंजाइम. एंजाइम का जो वर्गीकरण है, जैसे आप बोलते हैं ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, एमाइलेज, जैसे डाइजेस्टिव एंजाइम वगैरह का आप नाम पढ़ते हैं, तो दैट एंजाइम नोमेनक्लेचर इज द ट्राइवियल नेम. ये क्या है? ट्राइवियल नेम है. It is not represented the action of the enzyme. So the International Commission of the Enzymology suggested that you categorize the enzyme on the basis of its function. नहीं तो अलग अलग नाम दीजिएगा तो कई हजार नाम हो जाएगा, कितना याद रखिएगा आप. तो वो बोला कि आपको एक जगह यहाँ पर इसको आप रख दीजिए. जैसे जितना ऑक्सीडेज है और हाइड्रोलेज है सब कहाँ पे चला जाएगा? ऑक्सीडो रिडक्टेज में. जैसे NADH होता है ना, डिहाइड्रोजिनेज, ऑक्सीडेज, ये सब कहाँ चला गया? सब चला गया ऑक्सीडो रिडक्टेज में, जहाँ भी वो काम कर रहा है. हेक्सोकाइनेज मतलब, या काइनेज, हेक्सो का मतलब तो ग्लूकोज आ गया, सबस्ट्रेट. जब उसको आप सबस्ट्रेट के नाम से जोड़ते हैं तो वो पूरे एंजाइम के नेचर को बतला देता है कि किस सबस्ट्रेट पे काम कर रहा है और इसका फंक्शन क्या है. जैसे पेप्सिन हो गया, ट्रिप्सिन हो गया, ये सब क्या कर रहा है? हाइड्रोलाइसिस कर रहा है, वाटर को जोड़ता है, बॉन्ड टूट जाता है. ये सब पढ़ना चाहिए ना. यहाँ पे लिख रहा है सेरोटोनिन इन एसिटाइल ट्रांसफरेज. द एंजाइम एक्ट्स ऑन द सेरोटोनिन एंड इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द ट्रांसफर ऑफ द एन एसिटाइल ग्रुप. एन एसिटाइल ग्रुप, एंड नाउ it forms the N-acetyl serotonin. N-acetyl serotonin. And then the N-acetyl serotonin, the enzyme hydroxyindole O-methyl transferase. Hydroxyindole O-methyl transferase. That structure is actually the hydroxyindole. ठीक है? Ortho hydroxyindole. And here the enzyme is responsible for the transfer of the methyl
ग्रुप, मिथाइल ग्रुप एट ऑर्थो पोजीशन, मिथाइल ग्रुप CH3 CH3 देख रहे हैं, O CH3O ला दिया है यहाँ पर, O ऑर्थो मिथाइल ला दिया यहाँ पे, ट्रांसफरेज। दिस स्ट्रक्चर में जैसे आप इसको जोड़ेगा, व्हेनसोएवर यू रिमेंबर दिस वन, यू आर इजिली ड्रॉ द स्ट्रक्चर। जैसे आप उसका नाम को याद रखिएगा, उस एंजाइम को याद रखिएगा, इफ यू प्रॉपरली अंडरस्टैंड द फंक्शन ऑफ द एंजाइम, इट इज वेरी इजी टू ड्रॉ द कंप्लीट स्ट्रक्चर। आप पूरे स्ट्रक्चर को उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो एक मान लीजिए केवल आप ट्रिप्टोफैन को अगर याद कर लिए तो नाउ यू कैन ड्रॉ ऑल द स्ट्रक्चर। दिक्कत है इस पार्ट में, कहीं दिक्कत है? तो अगर आपसे पूछा जा रहा है कि डिस्क्राइब द बायोसिंथेसिस ऑफ द एमाइड हार्मोन्स, तो ये तीनों आपको लिखना पड़ेगा विथ स्ट्रक्चर, जो स्ट्रक्चर है, विथ डिस्क्रिप्शन, विथ स्ट्रक्चर एंड डिस्क्रिप्शन। नाउ we come at the peptide hormones. We come at the peptide hormones. Here, of course, the proteins are divided into peptides, peptones, and polypeptides. Up to 10, it is considered as the peptides, dipeptide, tripeptide, tetrapeptide, pentapeptide, like this. 10 to 50 is considered as peptones, and more than 50 is considered as polypeptide. Clear? And sometimes the only peptides and proteins are used. But in digestion, if we study the digestion, तो डाइजेशन में हम उसके 3 स्टेज को स्टडी करते हैं, कैसा ऐसा उसका ब्रेकिंग हो रहा है, बिकॉज द प्रोटीन्स आर डाइजेस्टेड बाय ए नंबर ऑफ एंजाइम्स। अच्छा, क्या कारण है कि प्रोटीन के डाइजेशन के लिए बहुत सारे एंजाइम्स हैं, और लिपिड के लिए माने उससे कम कार्बोहाइड्रेट के लिए है, और उससे कम लिपिड के लिए है, या डीएनए के लिए है। एक डीएनए सब डीएनए को काट देगा, जहाँ रहेगा वहीं पे काट देगा। एक आरएनए किसी आरएनए को काट देगा, काटेगा ना? नहीं काटेगा, लाइज कर देगा बॉन्ड को, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड को लाइज कर देगा। कार्बोहाइड्रेट में कुछ थोड़ा ज़्यादा है, 2-3 है वहाँ पर, और सबसे ज़्यादा प्रोटीन में है। तो अगर हम आपसे जानना चाहें कि ऐसा क्या कारण है कि ये वेरिएशन देखने को मिल रहा है इन द बायोकेमिकल सिस्टम, कि सबसे ज़्यादा आपको प्रोटीन्स में मिल रहा है, उससे कम कार्बोहाइड्रेट में मिल रहा है, उससे कम लिपिड और न्यूक्लिक एसिड्स में मिल रहा है, तो क्या इसका कारण हो सकता है आप लोग के दिमाग से? जल्दी बोलिए, क्योंकि जो थोड़ा वीडियो लंबा होता है तो परेशानी होने लगती है अपलोड करने में। या नहीं आता तो बोल दीजिए नहीं आता है, नहीं आता है, चलिए नहीं आता, अच्छी बात है। आप लोग इंजाइम के बारे में पढ़े हुए हैं कि इंजाइम इज सबस्ट्रेट स्पेसिफिक, पढ़े हैं ना कि वो सबस्ट्रेट के लिए स्पेसिफिक है। अब मान लीजिए कि आप नेट के परीक्षा में बैठ रहे हैं, नेट इसलिए बोल रहे हैं कि कहीं आप लोग का मन कुछ जग जाए, नेट उठ पढ़ने लगिए। हालांकि मुश्किल है अभी आप लोग का जो स्तर है उस स्तर में, ये भी हम बोल रहे हैं, लेकिन मुश्किल है एट प्रेजेंट। मुश्किल है कहने का मतलब ये नहीं है कि नामुमकिन है, एट प्रेजेंट आपके पास जो जानकारी है उसमें वो मुश्किल है। तो यहाँ पर इस बार हुआ एक नेट का, आप ही के सीनियर से हुआ है, आपका जस्ट सीनियर उसी से हुआ है, क्या नाम है उसका, मैसेज? हाँ नहीं भाई, लड़की है। हाँ 3 लड़की है। वो तुम हिंदी वाला पढ़ लिया क्या? हम जूलॉजी का पढ़े, तुम हिंदी में चली गई।
कशिश, कशिश है, एक का नाम कशिश, वो तुम से सीनियर है, जस्ट सीनियर है तुम लोग के बस। वो आती थी, क्वेश्चन वगैरह पूछने आती थी, मेहनत की थी लड़की वो। कशिश नाम है, एक और है, दो है, एक शायद उससे भी सीनियर है। तुम कशिश तुम लोग से जस्ट सीनियर है, अभी उसका 4th सेमेस्टर का रिजल्ट है। तो यहाँ पर जो आप पढ़ते हैं कि इट इज़ द सबस्ट्रेट स्पेसिफिक, मान लीजिए नेट में पूछ दिया कि इट इज़ द सबस्ट्रेट स्पेसिफिक, ठीक है, इट इज़ द बॉन्ड स्पेसिफिक, इट इज़ द कॉन्फिगरेशनल स्पेसिफिक, इट ऑल ऑफ द अबव। तो क्या होगा इसमें बोलिए? मान लीजिए नेट में यही क्वेश्चन आएगा, यही 4 है, क्या जवाब दीजिएगा इसका? जल्दी बोलिए। सबस्ट्रेट स्पेसिफिक तो आप पढ़े ही हैं, फिर क्या दिक्कत हो रहा है? अब कुछ बोल ही नहीं रहा। अरे एंजाइम इज सबस्ट्रेट स्पेसिफिक आप लोग पढ़े हैं ना, तो इसमें क्या दिक्कत हो रहा है जवाब देने में? ये जवाब दे कहिएगा तो माइनस में नंबर आ जाएगा। एंजाइम इज बॉन्ड स्पेसिफिक and it is the basic cause which is responsible for the more number of the enzymes for the proteins, respectively less number for the carbohydrate, than the lipids and then the nucleic acids, because due to the variation in the amino acids, because some amino acids are neutral, some acidic, some basic, again the bond of course is the polypeptide, but the actual nature of the bond is bond represents differentiation. तो now if आप पढ़े होइएगा कि the pepsin that is applied, हम बार बार बोल रहे हैं कि in the net the applied questions are asked commonly. in pepsin is secreted where? Pepsin is secreted. Pepsin कहाँ secrete होता है? पेप्सिन कहाँ सिक्रीट होता है? अरे शरीर में पेप्सिन कहाँ सिक्रीट होता है? हाँ? कहाँ? पढ़ाई उढ़ाई बंद कर दो तुम लोग। इट इज बेटर टू लीव द स्टडी। इंटर का लगा बतलाएगा ये स्टोमक में पेप्सिन सिक्रीट होता है, रेनिन भी वहीं पे सिक्रीट होता है। तो एक साइट पे 2 प्रोटीनेशियस हार्मोन है, पेप्सिन भी है और रेनिन भी है ना। इंटेस्टाइन में आएगा तो पैंक्रियाटिक जूस भी आ रहा है, इधर से एंजाइम से भी सीक्रेट हुआ है, उसमें ट्रिप्सिन है, काइमोट्रिप्सिन है, डिफरेंट नेचर से। तो रेनिन जो है वो क्या करता है? मिल्क प्रोटीन पे काम करता है, और पेप्सिन जो है वो मिल्क प्रोटीन पे काम नहीं करता है, वो फ्लैश प्रोटीन मतलब मटन वगैरह टाइप का जो प्रोटीन होगा उस पर एक्शन कर देता है वो। इसीलिए बोलेगा कि मटन खाना है तो एक नींबू पी लीजिए, थोड़ा पेप्सिन का एक्शन बढ़ जाएगा, पेट में पचने में ठीक हो जाएगा, क्योंकि उसका एक्टिविटी क्या है? एसिडिक पीएच है, एसिल है। तो यहाँ जो नेचर जो बॉन्ड का बन रहा है, ठीक है, वो पॉलीपेप्टाइड ही है, वो अलग नहीं है, लेकिन एक्चुअल नेचर जो बॉन्डिंग नेचर उसका आ रहा है, केमिकल बॉन्डिंग, केमिकल नेचर जो आ रहा है वो कहीं ना कहीं उसके डिफरेंट एमिनो एसिड के नेचर के चलते थोड़ा थोड़ा उसमें डिफरेंस आ रहा है। तो वो एंजाइम क्योंकि बॉन्ड स्पेसिफिक है तो वो सारे बॉन्ड को एक समान नहीं काट पाएगा। उसी तरह से जब कार्बोहाइड्रेट में आइएगा तो कार्बोहाइड्रेट में क्या होता है? माउथ में। देखिए इससे बहुत सारे अप्लाइड क्वेश्चन होते हैं, हम बार बार बोल रहे हैं। नेट वगैरह में थोड़ा सा हम इसलिए आपको बताते चलते हैं कि अगर बार बार बोल रहे हैं कि इच्छा करे तो पढ़ लीजिएगा, नहीं इच्छा करे तो सोइएगा खा के अच्छा अच्छा खाना। माउथ में आप रोटी खाते हैं कि नहीं खाते हैं? या खाओगे आप? हाँ, रोटी में क्या होता है? अरे रोटी में क्या होता है? आपके मुंह में रोटी मीठा क्यों लगता है चबाने के बाद? बोलिए नहीं बेटी, क्या जी क्या होता है? अरे रोटी में क्या होता है? टक्टाइलिन, कार्बोहाइड्रेट होता है। कौन सा कार्बोहाइड्रेट होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है, ये सही है।
कौन सा कार्बोहाइड्रेट होता है? स्टार्च। प्लांट है तो उसमें स्टार्च होता है। तो स्टार्च में कितने तरह के ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होते हैं? तुम बताओ जी, कितने तरह के ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है स्टार्च में? है? ग्लूकोज का जो बॉन्डिंग होता है, माने ग्लूकोज जो जुड़ता है, वो डाइसैकेराइड हो या पॉलीसैकेराइड हो, तो कितने तरह का ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड आप पढ़े हैं? ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड तो होगा वहां पे, कितने तरह का होता है? जनरली 2 तरह का, अल्फा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड और बीटा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। ठीक है, उसके बाद वो अल्फा और बीटा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड जो होता है, दे रिप्रेजेंट वेरिएशन विथ रेस्पेक्ट टू पोजीशन, कौन कौन सा कार्बन उस बॉन्ड के निर्माण में भाग ले रहा है। ठीक है, तो स्टार्च में जो लीनियर उसके चैन होते हैं, या सेलुलोज में भी वही चीज होगा, वहां पे अल्फा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड होगा 1,4 अल्फा, और जहाँ से वो इम्ब्रांच करता है, देखिएगा ग्लाइको, ये जो स्टार्च जो होगा वो ब्रांच स्ट्रक्चर होता है, वहाँ पे क्या होगा? बीटा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। ठीक है, तो सैलिवरी ग्लैंड से जो एमाइलेज, जैसे टाइलिन बोले हैं, सही है, टाइलिन मिलेगा, कहीं कहीं उसको एमाइलेज भी लिखेगा, तो वहाँ जो एमाइलेज सिक्रीट हो रहा है, तो एमाइलेज वहाँ भी है, एमाइलेज स्टोमक, सॉरी इंटेस्टाइन में भी सिक्रीट हो रहा है, मतलब पैंक्रेटिक जूस से भी, एक्सोक्राइन पार्ट से भी आ रहा है वो। तो दैट एमाइलेज इज द, हेलो, हाँ क्लास में आ रहा है, ये जो एमाइलेज है, दैट एमाइलेज इज ओनली डाइजेस्ट द अल्फा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड। माउथ में जो एमाइलेज है वो किसको कट करेगा? केवल अल्फा ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड को। एंड व्हाई सो? द कंप्लीट ग्लाइकोसिडिक डाइजेशन और डाइजेशन इज नॉट ऑब्जर्व्ड इन द माउथ, दैट इज द पार्शियल डाइजेशन, एंड माल्टोज इज फॉर्म्ड। उसमें क्या बनता है? 2-2 यूनिट का माल्टोज बनने लगता है, और इम्ब्रांच्ड कुछ ग्लाइकोसाइडिक, जहाँ पे बीटा है वो तो टूटेगा ही नहीं, तो एक थोड़ा सा लंबा सा एक चैन बन जाएगा, दैट चैन इज रेफर्ड एज द डेक्स्ट्रीन। डेक्स्ट्रॉन मत बोलिएगा, वो दूसरा चीज हो जाता है, डेक्स्ट्रीन। एंड इट इज द बेसिक कॉज व्हाई वी फील स्वीटनेस इन माउथ। कच्चा रोटी भी चबेगा तो क्या लगेगा? थोड़ा मीठा लगेगा। अब देखिए हम कहाँ से कहाँ चले गए, उधर चले गए। एंड हियर वी ऑब्जर्व द पेप्टाइड हार्मोन, if we comes for the peptide hormone, then we study only three, oxytocin, vasopressin and vasopressin. That represents some variation only, nothing else. One is oxytocin and 2 form of the vasopressin. It is referred as the arginine vasopressin. Clear? And here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. हम बोले थे कि 9 amino acids are present, but it is referred as the octapeptide. I already stated in my last classes. Because only 8 peptide bonds are present. Here it is the disulfide bond. It is the disulfide bond forms between the cysteine and cysteine. Form between the cysteine and you only remember this one and variation observed here the third position. Here the phenylalanine and here the isoleucine. At the third position, the isoleucine is present in the oxytocin, whereas in the vasopressin, phenyl
alanine is present, and at the 8th position leucine is present, and here arginine is present. Except 2, all amino acids are same. Except 2, all amino acids are same. That is the initiated from the cysteine, tyrosine, isoleucine, glutamine, asparagine, cysteine, proline, leucine, glycine. Clear? And it is the peptide hormones. They are referred as the peptide hormones secreted from the posterior lobe of pituitary, but synthesized in the hypothalamus by the neurosecretory cells. By the neurosecretory cells of third ventricle. ठीक है, यहाँ में कोई दिक्कत नहीं.